श्री हरिवंश, श्री राधा वल्लभ, श्री हरिवंश। आज हम सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार के आयुर्वेदिक उपचार पर चर्चा करेंगे। कैसे हम बच सकते हैं सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार से। तो पहला उपाय है, हल्दी जुखाम और बुखार में बहुत लाभकारी है। जुखाम और खांसी से बचाव के लिए हल्दी बहुत अच्छा उपाय है। हल्दी एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल होता है, जो सर्दी जुखाम से लड़ने में काफ़ी मददगार होता है। यह बंद नाक और गले की खराश की समस्या को भी दूर करता है। जुखाम और खांसी होने पर 2 चम्मच हल्दी का पाउडर को 1 गिलास दूध में मिलाकर या फिर गुनगुने पानी में मिलाकर सेवन करिए। दूध में मिलाने से पहले दूध को गर्म जरूर कर लीजिए। इससे बंद नाक और गले की खराश भी दूर होती है। सीने में होने वाली जलन से भी यह बचाता है। बहती नाक के इलाज के लिए हल्दी को जलाकर इसका धुआं लीजिए। इससे नाक से पानी बहना तत्काल आराम मिलेगा। जो पानी तेजी से बह रहा है उससे आराम मिलेगा। वहीं गेहूं की भूसी जुखाम और बुखार में बहुत फायदेमंद है। तो जुखाम खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग, कुछ नमक स्वाद के अनुसार लेकर पानी में मिलाकर इसे आप उबाल लीजिए। इसका काढ़ा बनाइए। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। आमतौर पर जुखाम हल्का फुल्का ही होता है, जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय के लिए रहते हैं। तो गेहूं की भूसी बहुत फायदा करेगी आपको। वहीं जुखाम, खांसी और बुखार में तुलसी बहुत फायदेमंद होता है। सामान्य जुखाम खांसी के उपचार के लिए आप इसका घरेलू उपचार कर सकते हैं। तुलसी में काफी उपचारी गुण होते हैं, जो जुखाम, फ्लू आदि में आपको बचाते हैं। तुलसी की पत्तियां चबाने से कोल्ड अर्थात ठंडी, फ्लू दूर रहता है। खांसी जुखाम होने पर इसकी पत्तियां लगभग 5 ग्राम पीसकर पानी में मिलाएं, इसे गर्म कर लें, काढ़ा तैयार कर लें, इसे पी लें, आपको आराम मिलेगा। इसका सेवन दिन में 4 बार करिए। इसके अलावा तुलसी में आप अदरक मिला सकते हो, काली मिर्च मिला सकते हो, जिससे सर्दी जुखाम के लिए यह रामबाण बन जाता है। इसके सेवन से इसमें तुरंत आपको राहत मिलेगी। 1 कप गर्म पानी में तुलसी की पत्तियां डाल लीजिए, लगभग 10-12 पत्तियां, उसमें थोड़ा अदरक, काली मिर्च डालिए और उबलने दीजिए। काढ़ा बन जाए और इसे आप धीरे धीरे आप इसे सेवन करिए। आपको बहुत राहत मिलेगी। सर्दी जुखाम बुखार में बहुत फायदा होगा। वहीं अदरक के बारे में हम बता चुके हैं। अदरक जुखाम में बहुत फायदा करता है। अदरक महा औषधि है जुखाम, सर्दी जुखाम की। तो अदरक का सेवन करिए। खांसी में भी आपको अदरक से बहुत फायदा मिलेगा। अदरक की आप चाय पीजिए, चाहे आप ब्लैक टी पी सकते हैं, चाहे आप दूध की टी पी सकते हैं। अदरक जरूर डालिए और मीठा डालने के लिए आप शहद डालिएगा, चीनी का सेवन मत करिएगा। आपको अदरक से बहुत फायदा मिलेगा। इलायची जुखाम बुखार में फायदा करती है। इलायची न केवल बहुत अच्छा मसाला है, बल्कि सर्दी और जुखाम से बचाव करती है। जुखाम होने पर इलायची को पीसकर रुमाल पर लगाकर सूंघने से सर्दी जुखाम खांसी ठीक हो जाती है। इसके अलावा चाय में इलायची डालकर पीने से आराम मिलता है। हर्बल टी जुखाम और बुखार में फायदा करती है। सर्दी और जुखाम में औषधीय चाय पीना बहुत फायदेमंद होता है। सर्दी के कारण जुखाम, सिर दर्द, बुखार, खांसी सामान्य रोग है। इसमें हर्बल टी पीना आपके लिए फायदेमंद होता है। इससे ठंड दूर होती है, पसीना निकलता है और आराम मिलता है। यदि जुखाम शुष्क हो गया है, कफ गाढ़ा, पीला, बदबूदार हो गया है, सर में दर्द हो रहा है, तो हर्बल टी का सेवन करना फायदेमंद होगा। कपूर का सेवन करिए। कपूर कैसे फायदा करता है जुखाम और बुखार में? सर्दी से बचाव के लिए कपूर का प्रयोग बहुत फायदेमंद है।
कपूर की एक टिकियों को रुमाल में लपेटकर बार बार सूंघने से आपको आराम मिलेगा, बंद नाक खुलती है। इसके अलावा कपूर सूंघने से ठंड भी दूर होती है। कपूर की टिकिया का प्रयोग करके आप सर्दी जुकाम से बचाव कर सकते हैं। केवल सूंघना है, सेवन मतलब खाना नहीं है, ध्यान रखिएगा। रुमाल में लपेटकर बार बार सूंघना है, मुंह में डालकर खाना नहीं है। वहीं नींबू जुकाम और बुखार में बहुत फायदेमंद होती है। कैसे इसका प्रयोग करना चाहिए ये ध्यान से सुनिएगा। गुनगुने पानी में नींबू को निचोड़कर पीने से सर्दी और खांसी में आराम मिलता है। एक गिलास उबलते हुए पानी में एक नींबू थोड़ा सा शहद मिलाकर रात को सोते समय पीने से जुकाम में लाभ होता है। पका हुआ नींबू लेकर उसका रस निकाल लीजिए, इसमें शुगर डालकर मतलब चीनी डालकर गाढ़ा बना लीजिए। इसमें इलायची का पाउडर मिलाकर इसका सेवन करने से भी आपको आराम मिलेगा। वहीं लहसुन जुकाम और बुखार में बहुत फायदेमंद चीज है। लहसुन में एलिसिन नाम का रसायन होता है जो एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटी फंगल होता है। लहसुन की 5 कलियों को घी में भून लीजिए। जब भूरे रंग का भुन जाए हो जाए तो आप इसके एक दो बार इसका सेवन करिए दिन में। जुकाम से आपको बहुत फायदा होगा। 5 कलियों को भूनकर 2 बार खाना है, 2-3 बार खा लीजिएगा, फायदा होगा। सर्दी जुकाम के संक्रमण में लहसुन इस संक्रमण को तेजी से दूर करता है। वहीं यदि आपको जुकाम हो गया है तो आप अपने तलवों में सरसों का तेल का मालिश करिए, अपने छाती में सरसों का तेल का मालिश करिए। वहीं सर में भी तेल का सेव लगाइए और हाथ पैरों को ढक के रखिए और बाहर सर्दी स्थानों में जाने से बचिए। ये रहे कुछ आयुर्वेदिक उपाय जो आपको सर्दी, बुखार, जुकाम, खांसी से बचा सकते हैं। इस घरेलू उपाय को करने से आप स्वस्थ रहेंगे, डॉक्टर के पास जाने से बचेंगे। जय जय राधा वल्लभ, श्री हरिवंश।